अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम फैसल है और आप देख रहे हैं ऑल अबाउट इलेक्ट्रिक सिटी यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे सिग्नेचर की इन्वर्टर जो ऑटोमेटिक मशीन है, फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो है, हम इसको कैसे ऑपरेट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। अगर आपने कभी इसको यूज़ नहीं किया तो प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स। कोई भी चीज़ न्यू जो बंदा यूज़ करता है उसके लिए प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे इसको लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल पर न्यू है तो इसको सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सिग्नेचर की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन हमारे पास मौजूद है। तो फ्रेंड्स, हमने इसको ऑपरेट कैसे करना है, बहुत ही सिंपल तरीका है फ्रेंड्स। आपने सबसे पहले जो पावर का जो बटन है आपने इसको ऑन करना है, साथ ही इसके स्टार्ट का बटन है। पावर बटन ऑन करके साथ ही स्टार्ट का बटन है। फिर उसके बाद जो तीसरा हमारे पास ऑप्शन आता है, ये प्रोग्राम का ऑप्शन आता है। इसको आप अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट कर सकते हैं, नॉर्मल, हैवी, मतलब स्टैंडर्ड, सॉफ्ट, बच्चों के कपड़े। इसमें आप अपने हिसाब से, जिस हिसाब से आपने कपड़े डालने हैं उसी हिसाब से आपने इसका प्रोग्राम जो है वो सेट कर लेना है। यहाँ पर अगर आपके हैवी हैं, स्टैंडर्ड हैं, नॉर्मल कपड़े हैं, जैसे भी आपने कपड़े इसमें डालने हैं उस हिसाब से आपने प्रोग्राम की मदद से यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेना है। जिस हिसाब से आप इसको सिलेक्ट करेंगे ये उतना टाइम लेगा। अगर ज़्यादा हैवी होगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा, जितना लाइट होगा उतना ये कम टाइम लेगी इसको वॉश करने में। ये फ्रेंड्स इसका वाटर लेवल है, आप इसको भी 3 दफ़ा प्रेस करके इसका वाटर लेवल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और ये रिंग स्पिन ये खुद ही करती है, यहाँ पर आपने किसी बटन को नहीं छेड़ना। फिर आपने यहाँ पर इसको स्टार्ट कर देना। जब आप इसको स्टार्ट करेंगे तो ये खुद ब खुद वाटर लेवल करना शुरू कर देगी। जिस हिसाब से इसमें कपड़े डाले जाएंगे ये उस हिसाब से पानी लेगी। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये खुद ब खुद पानी ले रही है। जितना फ्रेंड्स इसको पानी चाहिए होगा ये उस हिसाब से पानी लेगी और खुद ब खुद ये स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक वीडियो इसकी इंस्टॉलेशन पर भी बनाई हुई है, हाइड की है वो, कि कैसे हम अपनी जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है इसको इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वो भी वीडियो देख लें ताकि आपको इजीली समझ लग जाए। हाइड की वैसे मैंने डिटेल में ये भी बनाई है कि आप इसको कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, वो भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक, कमेंट, शेयर करें। चैनल पर न्यू है तो ऑल अबाउट इलेक्ट्रिक सिटी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो पर। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।